अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू नूराई टोटके। तो नूराई टोटके चैनल में आपका वेलकम है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक सिंपल सा टोटका जो सिर्फ एक चीज से आपके बालों की रफनेस खत्म करेगा, शाइन वापस लेकर आएगा और हेयर फॉल को कम करेगा। और सबसे अच्छी बात, ये चीज हर घर में मिल जाती है और वो है ऑलिव ऑयल। जी, इसी ऑलिव ऑयल की मैं बात कर रही हूँ जिसको आप देख रहे हैं। तो दोस्तों, अब इस ऑलिव ऑयल की हम थोड़ी बेनिफिट्स की बात कर लेते हैं। तो दोस्तों, ऑलिव ऑयल में विटामिन ई होता है, एंटीऑक्सीडेंट और फैटी एसिड्स होते हैं जो बालों को गहराई तक नरिश करते हैं। ये हेयर क्यूटिकल्स को सील करके मॉइस्चराइज करता है जिससे बाल सिल्की और सॉफ्ट हो जाते हैं। अगर आपके बाल ड्राई, फ्रीजी या केमिकली ट्रीटेड हैं तो ऑलिव ऑयल उनको रिपेयर करता है और ब्रेकेज कम करता है। हेयर फॉल वाले लोगों के लिए भी ये परफेक्ट है क्योंकि स्काल्प का ब्लड सर्कुलेशन इंप्रूव करता है, रूट्स को मजबूत बनाता है और डैंड्रफ भी कम करता है। और जो लोग हीट स्टाइलिंग करते हैं, जैसे ड्रायर यूज कर लेते हैं, हेयर स्ट्रेटनर यूज कर लेते हैं, उनके लिए ऑलिव ऑयल एक नेचुरल हीट प्रोटेक्टर का काम करता है। तो अब इसके हम बात कर लेते हैं इंग्रेडिएंट कि हमने इसको किस तरह यूज करना है, हमने इसके कितने ड्रॉप्स लेने हैं, कितने टेबल स्पून लेने हैं, हर चीज मैं आपको बताऊंगी। तो चलते हैं अब इसको बनाने की तरफ और इसके यूज की तरफ। आपको इसके बनाने के तरीके से पहले मैं आपको कुछ बताना चाहती हूँ। बहुत से घरों में ना ऑलिव ऑयल होता है कि जिसके ऊपर एक्स्ट्रा वर्जिन नहीं लिखा होता। तो आप लोगों ने क्या करना है, अगर आपके पास वर्जिन ऑलिव ऑयल भी है, एक्स्ट्रा नहीं लिखा हुआ, तो आप उसको भी यूज कर सकते हैं, उसका इतना कोई इश्यू नहीं है। तो अगर आपके पास ब्लेंड्स ऑफ, अगर आप कहें कि जी भाई घर में ये पड़ा हुआ है ऑलिव ऑयल, तो ये तो खाने में इस्तेमाल होता है। अगर आपके पास ये लिखा हुआ है ब्लेंड्स ऑफ रिफाइंड ऑलिव एंड स्पेनिश, तो इसका मतलब है कि आप इसको बालों पे भी यूज कर सकते हैं और आप इसको खाने में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके दोनों फायदे हैं। तो आपने परेशान नहीं होना कि जी भाई ये खाने में ही यूज होता है, नहीं, ये आपके बालों की रफनेस को भी खत्म करेगा, हर चीज के लिए ये यूज होता है। तो आप इसको खाने में भी इस्तेमाल कर लें और आप इसको बालों पे लगाने के लिए भी इस्तेमाल कर लें। यहाँ पर मैं 2 से 3 टेबल स्पून जो है वो ऑलिव ऑयल के लेने लगी हूँ। ये 1, ये 2 हो गए हैं क्योंकि आपने देखा होगा ये नीचे भी थोड़ा गिरा है। थोड़ा सा और, बस मेरे बालों के लिए इतना काफी है क्योंकि मेरे बालों की लेंथ थोड़ी छोटी है। तो जिनके ज्यादा है वो बड़ा चम्मच भी इस्तेमाल इसके 3 कर सकते हो। तो मेरे थोड़े से बाल है तो मैं 3 टेबल इसके इस्तेमाल करूंगी। अब जी बात कर लेते हैं कि इस ऑलिव ऑयल को लगाना कैसे है, कितनी देर के लिए लगाना है, हर चीज मैं आपको बताती हूँ। तो आपने क्या करना है, ऑलिव ऑयल को हल्का सा गर्म कर लेना है, लूक वार्म कर लीजिएगा। मतलब अगर आपने इसको गर्म करना है तो वो ज्यादा बेस्ट होगा। मेरा इस टाइम जो है वो गर्म करने का बिल्कुल दिल नहीं है, मेरा दिल ऐसे ही लगा लूं, गर्मी पहले ही बहुत है तो इसलिए मैं इसको ऐसे ही लगा रही हूँ। लेकिन आपने इसको गर्म कर लेना है, वो ज्यादा बेस्ट रहेगा। फिर आपने क्या करना है, फिंगर जो आपकी ये फिंगर टिप्स है ना, इससे स्काल्प पर जेंटली मसाज करना है आपने 5 से 7 मिनट इसको लगाकर। तो आपने जस्ट इसको स्काल्प पे लगाना है, उसके बाद बालों के एंड पर भी अच्छी तरह लगाए ताकि रफनेस जो है वो दूर हो जाए। तो आपने उन पर लगाना है। फिर उसके बाद आपने क्या करना है, शावर कैप या सिंपल दुपट्टे से कवर करके 1-2 घंटे के लिए छोड़ देना है और उसके बाद आपने किसी भी माइल्ड शैम्पू से आपने वॉश कर लेना है। यहाँ पर मैं आपको बताती हूँ कि जिनकी ऑयली स्काल्प होती है और जिनकी ड्राई स्काल्प होती है उन्होंने कितने टाइम के लिए लगानी है। अगर आपकी ड्राई स्काल्प है, मतलब आपके ऑयल नहीं आता बालों में जल्दी, तो आपने क्या करना है, आपने 1-2 घंटा रख सकते हैं। जिनकी स्काल्प ऑयली है, मतलब 1-2 दिन में नहाने के बाद रात गुजरती है तो सुबह टाइम ऑयल आ जाता है, तो उन्होंने सिर्फ 30 से 40 मिनट इसको यूज करना है, मतलब इसको लगा के छोड़ देना, 1-2 घंटे के लिए नहीं लगाना। और दूसरी बात, अगर आपके पास इस बोतल के ऊपर लिखा हुआ है एक्स्ट्रा वर्जिन ऑयल, तो आपने इसको रात भर लगाकर नहीं छोड़ना। कुछ होते हैं जी ऑयल लगाया तो रात को लगाया तो सारी रात छोड़ के तो हम सुबह नहा लेंगे, ऐसा आपने बिल्कुल नहीं करना। आपके पास अगर ऊपर ये एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल नहीं लिखा, एक्स्ट्रा नहीं लिखा, तो फिर आप रात भर छोड़ सकते हैं। अगर आपके लिखा हुआ है एक्स्ट्रा वर्जिन तो फिर आप इसको रात भर नहीं लगा सकते, सिर्फ 1 से 2 घंटा, और वो भी किन के लिए ये भी मैंने आपको सारा बता दिया है। तो अब मैं इस ऑलिव ऑयल को अपने बालों में लगा लूं तो फिर वापस आती हूँ। ये चेक करें, यहाँ पे मैंने सारा ऑलिव ऑयल जो अपने बालों पे लगा लिया और मैं इसको सिर्फ 30 से 40 मिनट रखूँ क्योंकि मेरे स्काल्प जो है वो बहुत ज्यादा ऑयली होते हैं, तो इसलिए मैं ऑलिव ऑयल को ज्यादा देर के लिए नहीं लगा के रखूंगी। अब इसको मैं आपको एक्स्ट्रा टिप्स देती हूँ ऑलिव ऑयल की, कि आपके मतलब 9 वॉश डेज में, मतलब अगर आपने बाल नहीं धोने तो बालों के एंड पर 2 से 3 ड्रॉप्स जो है वो ऑलिव ऑयल के लगा लें। मतलब अगर आपने जिस तरह कि आज ऑलिव ऑयल लगाया है, अब आपने 2 से 3 दिन नहीं नहाना, तो आपने क्या करना है, आपने सॉफ्टनेस अगर आपको चाहिए, अगर आपको अपने बाल एंड्स पे रूट्स जो है वो मतलब ड्राई और फ्रीजी नहीं चाहिए, तो आपने क्या करना है, 2 से 3 ड्रॉप्स जो है वो ऑलिव ऑयल के हल्के हल्के हाथों से लगा लेना है। ये फ्रीज कम करेगा और शाइन जो है वो बढ़ाएगा। इस टोटके को आपने क्या करना है, हफ्ते में 2 दफा तो मस्ट यूज करना है।
और रात भर ऑलिव ऑयल मत छोड़ना, मैं आपको दोबारा कह रही हूँ। अगर ऑलिव ऑयल ब्लेंडेड और रिफाइंड ऑयल के साथ बिल्डअप हो सकता है, तो मतलब जिस तरह के ये देखें, आपको मैंने कहा था ना कि अगर आपके ब्लेंड्स ऑफ रिफाइंड ऑलिव ऑयल है तो आपने, और साथ में एक्स्ट्रा भी बताया हुआ है, तो आपने इसको रात भर के लिए नहीं यूज करना, बिल्कुल भी नहीं यूज करना, ये मैं बार बार आपको कह रही हूँ। तो भाई दोस्तों, सिर्फ एक बोतल ऑलिव ऑयल से आपके बाल वापस सिल्की, सॉफ्ट और हेल्थी हो जाएंगे। इस टोटके को आपने ट्राई करके मुझे कमेंट में जरूर बताना कि आपका क्या रिजल्ट आया है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर लाजमी कीजिएगा। आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते, मेरी इतनी मेहनत करने का फिर क्या फायदा अगर आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते। कमेंट कर लेते हैं, देख भी लेते हैं, व्यूज भी आ जाते हैं, लेकिन आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते, तो भाई सब्सक्राइब लाजमी करना है। तो अब मिलते हैं अगले टोटके में, तो तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।